वो करेंगे भी एक सौ चार पार्टिसिपेंट्स हो गए, एक सौ चार, एक सौ छः। A very good afternoon to everyone. Today we have with us Dr. Unnat Panditji, Professor of IP at JNU. Good afternoon. I, Arpita Patel, Head Media and Corporate Communication, welcome you all to the webinar on Startup Sehi Atmanirbhar Bharat Ki Parikalpana. Before starting the webinar, I would like to introduce our organization, that Modern Group of Institution is a leading group of premier institute, Indore, affiliated to RGTV Project Gigi Vidyalaya, Devi Ahilya Vishwavidyalaya, CBSE New Delhi, and approved by AICTE New Delhi, NCTE, ECI. In the field of pharmacy, management, commerce, and education, we offer more than 8 courses in this field, including B Pharma, M Pharma, BBA, BCom, and BA. Modern Group of Institutions promotes and encourages the students to undergo industrial training for better exposure to understand current practices of industries, as well as practical application of education curriculum. Modern Group encompasses two leading pharmaceutical industries, Modern Lab and Nandini Medical Lab Private Limited. Modern Laboratories was established in 1979 by late Shri P.C. Kharia. Nandini Medical Laboratories was established in 1998. Both gained prestigious acclimation in the India rating of all India rating of pharma industries. Modern International School was established in 2013. The present status of the school is its popularity with the special facility provided for all development of the child. We believe in innovation and entrepreneurship, hence we introduce MP's first pharma incubation center, Modern Incubation Center, in the year 2019, supported by MSME Government of India. Recently, we have received World Book of Record for making largest human image of medication capsule. Also, we are recognizing participating institute of Unnat Bharat Abhiyan in association with IIT Delhi and MHRD Government of India. The institute also have Modern Innovation Council, which is an institution innovation council cell by MHRD Innovation Cell. Now, I request our chairman, Modern Group of Institution, to welcome Dr. Unnat Panditji. It gives me immense pleasure to welcome our speaker, respected Dr. Unnat Panditji, Professor, IP and Innovation, JNU Delhi. We at Modern Group believes in quality education, as we have two pharmaceutical industry right now. We have the responsibility with us to fight with the corona. In this difficult situation, the concept of Atmanirbhar Bharat is given by our Honorable Prime Minister. I think no one better than Dr. Unnat Panditji would be able to throw some light on the concept of startups and Atmanirbhar Bharat. I, Anil Kharia, Chairman, Modern Group of Institutions, feel honored to welcome Dr. Unnat Panditji
and all the participants who have joined us on this webinar. Thank you so much, sir. Before moving further, I would like to give a brief profile of Dr. Unnat Pandit. He is a visionary intellectual property and innovation management professional, served in academics, pharmaceutical, business linked management, and in bureaucratics role of overall 20 years of professional experience in basic research dealing with techno-commercial activities of different organizations like academic, corporate group, central government, formerly program director of Atal Innovation Mission, Niti Aayog, and also served as a member of IP think tank to draft national IPR policies. OSD to Minister of Commerce and Industry, currently serving as a professor of IP innovation and entrepreneurship at Jawaharlal Nehru University, New Delhi. Dr. Pandit has completed his MSc in Organic Chemistry and PhD in Medicinal Chemistry from Bhavnagar University under University and Industry Collaboration Research Project of Alembic Limited. Dr. Pandit also filled 3 patent applications. He has also completed an exclusive general management program from Indian Institute of Management, Lucknow. He has been awarded LLB in General Law from Gujarat University and specialized PG diploma in patent law from Nalsar University of Law. He has worked as officer on special duty to Commerce and Industrial Ministry, Srimati Nirmala Sitaraman, at Department of Industry Policy and Promotion, Ministry of Commerce and Industry, Government of India. He was also member of IPR think tank constituted by Department of Industrial Policy and Promotional, Government of India, to draft National IPR Policy of India. He is also a member of Academic Council, Gujarat Technology University, Ahmedabad, Academic Council, National Resource Center, NRC of UGC, HRDC, STB, Amravati University, member, Research Council, Gujarat Technology University, Ahmedabad. He is also trustee, research of Resurgence Foundation and IP Care Foundation. He was engaged in planning, implementation, and monitoring of various central government initiatives on innovation and intellectual property management, their program and activities being carried out under Atal Innovation Mission. He has published 14 research papers, scientific reviews, articles in journal of international and national reputed, among which 8 are patent application filled with patent office on different scientific inventions. He has written 3 books on Dr. APJ Abdul Kalam with focus of readership among school and graduate level students. The book are dedicated to students and youth of India in the memory of Dr. Kalam. On behalf of Modern Group of Institution, I am honored to welcome Dr. Unnat Pandit ji. So I would request to start Dr. Unnat Pandit ji with an introductory speech on Atmanirbhar Bharat, Atmanirbhar Startup Se Hi Atmanirbhar Bharat. धन्यवाद. आज के इस संपूर्ण विषय की जानकारी शुरू में मैं थोड़ा हिंदी में बताना चाहूंगा. इवन इफ फ्यू पीपल आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, यू आर अलाउड टू शेयर योर कॉमेंट्स. See, in the normal course of a talk, I can really connect with the audience. So wherever I am delivering my speech, I appreciate all the audience participants to really share your feedback. If I am not audible, because we are first time facing this kind of online connection between all the participants and me. And of course, in my all webinar delivered throughout during the lockdown phase, I have continually interacted with the participants and do appreciate if you all also can connect with me through this Zoom webinar chat. It's a feature which has been offered by Zoom, so you all can share your views, comments, and you can also connect with me directly through this kind of online mode.
आत्मनिर्भर भारत से भारत के निर्माण में आत्मनिर्भर स्टार्टअप का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये हिंदी बेल्ट से इंस्टीट्यूशन आ रहा है तो मैं निश्चित रूप से कुछ बातें हिंदी में भी रखना चाहूंगा। अगर आपको कहीं कोई आपत्ति है, दुविधा है, या कहीं समझ में कोई विषय नहीं आ रहा है, तो प्लीज आप इंग्लिश में, हिंदी में, जूम में अपनी कमेंट लिखिए, ठीक है। यही बात मैं अंग्रेजी में दोहराई थी और हिंदी में फिर से रिपीट कर रहा हूँ। अगर आपको दोनों ही मिक्स लैंग्वेज चाहिए तो दोनों मिक्स लैंग्वेज में भी बात कर सकते हैं, ठीक है। सो यस, अभिषेक इज शेयरिंग दैट इफ यू कैन स्पीक इन हिंदी दैट्स नो प्रॉब्लम। जी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो भाषा का बाद नहीं होना चाहिए, विषय ऐसा है कि ये सटीक रूप से हमारे मन में, हृदय में उतरना चाहिए। अगर इस विषय को हम अपने मन में, हृदय में स्थापित नहीं कर पाते हैं, तो शायद आज इस विषय पर जो हम मंथन कर रहे हैं, इसकी यथार्थता हम नहीं भाग पाएंगे। और अगर आज इतने बड़े आयोजन के साथ हम यहाँ पर इस महत्वपूर्ण विषय का आज पहली जून की दोपहर को हम मंथन कर रहे हैं, तो इसका हमें कहीं ना कहीं सचोट रूप से उसका निचोड़ भी मिलना चाहिए। तो जो भी आधे घंटे तक आप मेरे साथ जुड़े हुए रहेंगे, तो इसमें पूर्ण रूप से मेरे साथ रहिए। कई बार ऐसा होता है कि लोग शुरू शुरू में जुड़ते हैं, जुड़ने में थोड़ा समय भी जाता है, इसलिए मैं कुछ अलग बातें कर रहा हूं ताकि सभी पार्टिसिपेंट जो भी अंदर जुड़ने में अभी बाकी है उनको भी विषय का न्याय मिले। तो दो मिनट तक ऐसी बातें मैं आपके सन्मुख रखना चाहूंगा ताकि वो भी जुड़ जाए, और उनके जुड़ने में कहीं ना कहीं बाधा आ रही है तो उनको भी हमें कुछ समय देना चाहिए। देखिए, इनोवेशन और टेक्नोलॉजी के माध्यम से मेरा ऐसा मानना है कि नए भारत के निर्माण में हम काफी कुछ योगदान दे सकते हैं। आत्मनिर्भर भारत, जो आज हमें आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने एक मिशन के रूप में अचीव करने के लिए दिया है, उस मिशन में मुख्य रूप से 5 वर्टिकल हैं: इकोनॉमी, इंफ्रास्ट्रक्चर, सिस्टम, डेमोग्राफी और डिमांड। इन 5 पिलर में अगर हम कहीं ना कहीं 135 करोड़ की जनता एक साथ मिलकर प्रयास करेंगे, तो आने वाले समय में आत्मनिर्भर भारत का जो हमारा स्वप्न है वो हम तय कर पाएंगे। इकोनॉमी में हम सब जानते हैं कि कोरोना की वजह से वैश्विक रूप से इकोनॉमी की हालत अभी कहीं ना कहीं मंद पड़ी हुई है। इकोनॉमी को एक कैटलाइज करने के लिए हर देश कुछ ना कुछ अपने ओर से कुछ विकल्प प्रस्तुत कर रहे हैं। हमारे देश में भी एक अच्छा, महत्वपूर्ण, विभिन्न आयामों को एक साथ जोड़ने वाला एक पैकेज प्रधानमंत्री जी ने घोषित किया था, और बाद में आदरणीय वित्त मंत्री और वित्त राज्य मंत्री श्री ने इसके बारे में विगत से बात रखी थी। उन बातों को फिर से मैं दोहराना नहीं चाहूंगा, समझता हूं कि आपने उन बातों को समझा होगा, लेकिन कैसे इन 5 पिलर के आधार पर उन बातों को हम जोड़ सकते हैं। हम सब चाहते हैं कि क्वांटम जंप इकोनॉमी में चाहिए, और छोटे छोटे पैकेट्स में इंक्रीमेंटल जंप से कुछ नहीं होने वाला है। इंफ्रास्ट्रक्चर में भी ऐसा ही है कि मॉडर्न भारत या नए भारत का निर्माण हमें करना है तो नए भारत का निर्माण बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर से होना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ फिजिकल बिल्डिंग या रोड या रास्तों से या अलग अलग सुविधाजन्य उपकरणों से ही बनता है, ऐसा मैं नहीं कहता हूं। मेरा मानना है कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर भारत के लोगों की जरूरतों के अनुरूप होना चाहिए। भारत के लोगों के विषय के अनुरूप हम ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए जहां पानी की सुविधा नहीं है,
वहां कैसे नियमित रूप से स्वच्छ पेयजल हम दे सके, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर। जहां स्वच्छता नहीं है वहां स्वच्छता नियमित रूप से, आप इंदौर से है, स्वच्छता की भूमि माना जाता है भारत में, तो इंदौर में जिस तरह से एक स्वच्छ भारत का निर्माण का दर्शन हमें प्रतीत होता है, वैसे कैसे हम आने वाले एक साल दो साल में ऐसे 50-100 स्वच्छ इंदौर पूरे भारत में स्थापित कर सके। इंदौर ने एक श्रेष्ठ उदाहरण प्रस्तुत किया है, लेकिन एक इंदौर से क्या स्वच्छ भारत का निर्माण होगा? नहीं। कैसे काशी को भी हम इंदौर बना सके, कैसे अहमदाबाद को भी हम इंदौर बना सके, कैसे गुवाहाटी को भी हम इंदौर बना सके, कैसे चेन्नई को हम इंदौर बना सके, कैसे मुंबई को हम इंदौर बना सके, स्वच्छता के परिप्रेक्ष्य में कहीं ना कहीं ऐसे बड़े शहरों की कुछ अच्छी बातें होंगी, कैसे उन बातों का हम इंदौर में अमल कर सके। तो ये है एक सिस्टम में टेक्नोलॉजी इनोवेशन के माध्यम से हम ये सारी चीजों को स्थापित कर सकते हैं। इन सभी चीजों को स्थापित करना है तो हमें भारत की डेमोग्राफी को समझना होगा। वाइब्रेंट डेमोग्राफी है जो जिस तरह से इंदौर के लोगों के हृदय में स्वच्छता के प्रति एक बड़ा ही आग्रह स्थापित हुआ है, ये स्थापित करना इन सभी शहरों के लोगों के अंदर भी हमारा एक दायित्व बनता है। हमें आज स्वच्छता के विषय में इंदौर से बाहर निकलकर आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए कैसे इंदौर नेतृत्व ले सकता है? अगर आप सभी का आंसर हाँ है तो निश्चित रूप से कमेंट में भी लिखिए, ताकि मुझे इस विषय में आपका समर्थन प्राप्त हो। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो आसान से हम हासिल कर सकते हैं। नारायण आदित्य जी ने तो अपना समर्थन दे दिया, अरुण कुमार जी ने भी अपना समर्थन दे दिया, और निश्चित रूप से दीपक त्यागी जी या नारायण अटोलिया जी ये सभी समर्थन दे रहे हैं, और आगे चल के आप सबका समर्थन मुझे चाहिए। ये एक अच्छा संकल्प है और शायद आज के इस वेबिनार की एक अच्छी फलश्रुति भी मैं यहाँ अनिल जी को मैं प्रस्तुत करना चाहूंगा कि ये है इंदौर का एक मॉडर्न इंस्टीट्यूट के वेबिनार का एक बहुत ही बड़ी फलश्रुति। इंदौर को हम नेतृत्व की श्रेणी में ले जाना चाहते हैं, भारत में स्वच्छ भारत के निर्माण में आत्मनिर्भरता स्थापित करने में इंदौर नेतृत्व करने के लिए तैयार है, और आज हमारे साथ 154 लोग इसका समर्थन कर रहे हैं, तो ये बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण बात है। दूसरा और एक अति महत्वपूर्ण है डिमांड। कैसे भारत के विभिन्न शहरों की डिमांड, चाहे वो पावर में है, चाहे कोई सप्लाई नेटवर्क में है, चाहे वो खाद्यान्न की स्थिति में है, कैसे इसे हम जोड़ सके। और जो एक बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण विषय आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने रखा था, मैं उन्हीं की बात यहां दोहराना चाहूंगा, वी नीड टू बी वोकल फॉर अवर लोकल। वोकल फॉर अवर लोकल का एक स्लोगन नहीं है, इसे स्लोगन नहीं, एक ध्येय के रूप में हमें स्थापित करना होगा। ध्येय के रूप में स्थापित करना है तो हमें मेड इन चाइना से बनी चीजों या बाहर से जो भी आयात की जा रही वस्तुओं पर हमें अपने आप को उसका प्रयोग करने में नियंत्रण लाना होगा, और इस नियंत्रण के साथ हम कैसे भारत में भारत की बनी हुई चीजों को अपनाएं। ना सिर्फ इन चीजों को अपनाने से काम बनेगा, लेकिन भारत में भारत की बनी चीजों को के बारे में हमें खुद ही उसका मार्केटिंग करना पड़ेगा। जैसे खादी के लिए प्रधानमंत्री जी के आह्वान के बाद इंदौर के साथ साथ देश के बहुत बड़े शहरों में खादी और कुटीर उद्योग से बनी हुई चीजों को अपनाना शुरू हुआ था। आज यही घड़ी है, कोरोना के काल में शायद हमें स्वदेशी चीजों का
इस्तेमाल जो हमने किया और हमें सारी आपूर्ति हमें स्वदेशी चीजों ने की है। कोरोना के काल में महाकाल कह सकते हैं कि कोरोना की महामारी के दौरान हमारी एक समय में वेंटिलेटर की आवश्यकता थी। 20 लाख से 35 लाख के खर्च पर वेंटिलेटर देश में उपलब्ध हो रहे थे। ये बात आज के युवाओं ने और प्रखर इंडस्ट्री से जुड़े एंटरप्रेन्योर्स ने सोचा, दोनों ने साथ मिलकर कई ऐसे वेंटिलेटर की ओपन इनोवेशन डिजाइन तैयार की जो कोई भी मैन्युफैक्चरिंग कर सके, और जिस वेंटिलेटर की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट ऑफ सेलिंग की बात करें तो बेहतर रहेगा कि हमारी लागत क्या आ रही थी और हमें कितने पैसों में उपलब्ध हो रही थी। 20 लाख रुपयों से 35 लाख रुपयों तक की इंपोर्ट करके हमें वेंटिलेटर मंगवाने पड़े। आज कोरोना महामारी के समय के दौरान हमें देश में बनाए हुए 1 से 1.5 लाख की कीमत में वेंटिलेटर उपलब्ध है। 20 गुना उसकी कॉस्ट कम होना अपने आप में इतिहास है, और ये इतिहास आज हमारे सन्मुख रखने वाले जो लोग हैं वो स्टार्टअप के लोग हैं, इनोवेटर्स हैं, रिसर्चर हैं। इसीलिए आज के विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। आत्मनिर्भर भारत के लिए आत्मनिर्भर स्टार्टअप का होना जरूरी है। आत्मनिर्भर स्टार्टअप तैयार करने के लिए हम सबको एक साथ मिलकर हमारे ज्ञान की परंपरा को आगे ले जाना होगा। जो 5 पिलर है उन 5 पिलर में अगर हम बहुत ही बड़े पैमाने पर हमें भारत को स्थापित करना है तो कहीं ना कहीं आज हर कोई आते जाते कहीं ना कहीं हम डेटा का इस्तेमाल कर रहे हैं और डेटा जनरेट भी कर रहे हैं। इस वेबिनार के माध्यम से भी कुछ ना कुछ डेटा हम जनरेट कर रहे हैं। कितने लोगों ने इस वेबिनार को जुड़ा, क्या बातें कही गई, जो बातें कही गई उसका विभिन्न आयामों की दृष्टिकोण से क्या क्या उसका महत्व है, ये सारा ही डेटा रॉ फॉर्म में होता है। इस सारे डेटा को हम कैसे मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में ट्रांसलेट करें, और इस मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन के जरिए हम ज्ञान के रूप में इसका कंटेक्चुअल इस्तेमाल करें, और इस इस्तेमाल के साथ साथ हम ऐसे महत्वपूर्ण सॉल्यूशन प्रोडक्ट डिजाइन करें जो भारत के लोगों को एक आत्मनिर्भरता प्रदान करे। और इन सभी मैंने लक्ष्य की बात की, लक्ष्य के बारे में एक मैकेनिज्म की बात की, डेटा इंफॉर्मेशन नॉलेज विजडम के माध्यम से। लक्ष्य क्या है जो प्रधानमंत्री जी ने हमें दिया है, 5 पिलर में हमें सेल्फ रिलायंट बनना है। उन 5 पिलर के लिए ये प्रोसेस है। इस प्रोसेस की जो मैकेनिज्म हमने स्थापित की, नॉलेज इंफॉर्मेशन डेटा और विजडम, नोवेल प्रोडक्ट और टेक्नोलॉजी को ऑफर करने के लिए, इन सभी के मूल में एक बीज मंत्र है जो है आत्मनिर्भर स्टार्टअप, आत्मनिर्भर टेक्नोलॉजी, आत्मनिर्भर इनोवेशन। इस आत्मनिर्भर स्टार्टअप इनोवेशन और टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम भारत में रहने वाले आम जनता की समस्याओं को का हल ढूंढना चाहते हैं। इस आम जनता की समस्याओं का अगर हल ढूंढना है तो हल कैसा होना चाहिए? हल कॉस्ट इफेक्टिव होना चाहिए। हर कोई महंगी टेक्नोलॉजी को अपना नहीं पाता है, तो कैसे हम सस्ती और किफायती और उन्नत श्रेणी की टेक्नोलॉजी जिसकी क्वालिटी स्टैंडर्ड्स ग्लोबल टेक्नोलॉजी के एट पार हो, ऐसी टेक्नोलॉजी हम खोजे। टेक्नोलॉजी भी आगे जो मैंने बात कही सिटीजन सेंट्रिक होने चाहिए, और उसका रिलेवेंस आज की हमारी जरूरतों के उद्देश्य के हिसाब से होना चाहिए, और उसका अनुसंधान
आने वाले भविष्य की जरूरतों के ध्यान में रखते हुए होना चाहिए। कहीं ना कहीं रिसर्च से सक्सेस की जर्नी में स्टार्टअप्स फेल्योर भी होते हैं, स्टार्टअप हमेशा से सक्सेसफुल होता है ऐसा मैं कतई दावा नहीं कर रहा हूं, लेकिन इस फेल्योर के दृष्टिकोण में भी हमें कहीं ना कहीं साथ मिलकर मंथन करना होगा क्यों स्टार्टअप फेल्योर होते हैं। कहीं ना कहीं स्टार्टअप ऐसी चीजों को ऑफर कर रहे हैं जो आज के समय की आवश्यकता के अनुरूप नहीं है, या आने वाले 10 साल 15 साल में भी इन चीजों की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसी चीजों के बारे में आज हम समाज को इन चीजों को उपलब्ध कराएंगे तो कहीं ना कहीं हमें फेलियर का सामना करना पड़ सकता है। आप मेरी बात से सहमत नहीं है तो भी यहाँ पर लिखिएगा, ऐसा नहीं है कि मैं जो बात कह रहा हूं उन सभी बातों के लिए आप सहमत हो। स्टार्टअप कई बार ऐसी विजनरी प्रोडक्ट लेकर आते हैं, जैसे कि एक ऐसा ही स्टार्टअप था जिन्होंने हम बच्चों को, गांव के बच्चों को, ज्यादातर वो बेंच पर पढ़ाई नहीं करते, वो नीचे जमीन पर बैठकर पढ़ाई करते हैं, और वो जब पढ़ाई करते हैं तब उनकी उन्हें अपनी कॉपी नोटबुक को जमीन पर रखते हुए बैंड होकर लिखना पड़ता है। ये बैंड होने से उनके स्पाइनल कॉर्ड में कहीं ना कहीं पेन होने लगता है, और ये पेन होने के कारण वो पढ़ाई में फोकस नहीं कर पाते हैं और लंबे समय तक फिर टिकना भी मुश्किल होता है। ये आम समस्या थी, और इस समस्या का समाधान शायद हमने ऑब्जर्व नहीं किया होगा, लेकिन इसका ऑब्जर्वेशन कहीं ना कहीं एहसान सदाशिवन ने किया। एहसान सदाशिवन ने एक ऐसा सॉल्यूशन निकाला जो स्कूल में हम बैग लेकर जाते हैं, बैग के साथ साथ उसका एक डैशबोर्ड भी जोड़ दिया और उसका नाम दिया डैश किट। कितनी महान चीज है, एहसान सदाशिवन ने किट के साथ साथ एक ऐसा वर्टिकल डैशबोर्ड जोड़ दिया। इनोवेशन है, बहुत ही महत्वपूर्ण इनोवेशन है, कॉस्ट इफेक्टिव इनोवेशन है, सोसाइटी के लिए रिलेवेंस भी है। मैं आज ऐसे ही कुछ उदाहरण भी आपके सम्मुख रखना चाहूंगा ताकि आपको आत्मनिर्भर स्टार्टअप की भूमिका बिंदु से समझ में आ जाए और उसका व्यापक स्वरूप भी आपको पता चले। ऐसा ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण इनोवेशन किया शेख मस्तान वाली जी, मुंबई में ही यहाँ शायद एक औद्योगिक संकुल में वो काम कर रहे हैं दरियागंज के पास। उन्होंने एक बढ़िया सा क्रायोजेनिक इंजन बनाया जो कि मल्टीपल फ्यूल इंजेक्ट करके काम कर सकता है। सोचिए आज हमारे पास कहीं ना कहीं ऐसे इंजन की क्षमता अगर हम स्थापित कर पाए तो कितना बड़ा रिवॉल्यूशन हम आने वाले। ये बनाने के लिए उनके पास पर्याप्त स्रोत भी नहीं रहेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं रहा होगा, लेकिन फिर भी जो भारत की दृष्टिकोण से हम मानते हैं कि फ्रूगल इनोवेशन हम कर रहे हैं, इस फ्रूगल इनोवेशन के माध्यम से कहीं ना कहीं ऐसे यूजफुल इनोवेटिव सॉल्यूशन भी हम तैयार कर सकते हैं। और इस पर्टिकुलर फ्रूगल इनोवेशन को अगर हमें डिजाइन थिंकिंग के माध्यम से तैयार कर पाए तो शायद हम ऐसे महत्वपूर्ण आविष्कार कर पाएंगे। भारत में नॉलेज मैनेजमेंट की जो प्रथा है, जो सिस्टम है, वो सदियों पुरानी है। कई सालों पहले से इवन मैं कहना चाहूंगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से ही भारत इनोवेटिव रहा है। भारत ने बटन से लेके, हमने डायमंड माइनिंग की भी खोज की, हमने स्केल की खोज की, हमने जीरो का आविष्कार किया, हमने डेंटिस्ट्री की खोज की, हमने फ्लश टॉयलेट की खोज की, हमने कहीं ना कहीं आयुर्वेदा विश्व को दिया, हमने योग विश्व को दिया, और कहीं ना कहीं बोधायन सूत्र
सलभ सूत्र के माध्यम से हमने पाइथागोरस प्रिय जो थियरम है उसकी भी नींव विश्व को दी, और एक ऐसी महत्वपूर्ण नींव है 1895 में, 1895 में, आज से 125 साल पहले एक महान भारतीय वैज्ञानिक ने भी ऐसी खोज दी, जैसे सबीर भाटिया ने हॉटवेल दिया था, वैसे एक माइक्रोवेव यूएसबी ड्राइव की खोज भी भारत के वैज्ञानिक ने की थी, वैसे ही जगदीश चंद्र बोस जो भारत के महान वैज्ञानिक है, इन्होंने माइक्रोवेव कम्युनिकेशन की खोज दी। ये ना सिर्फ नॉलेज रहते हुए लोगों से जुड़ी हुई खोज थी, इसका प्रोसेस कई जगहों पर आज प्रयोग में आ रहा है, टेलीफोनिक मोबाइल टेलीफोनी में, लैंडलाइन के अंतर्गत, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में, रडार सिस्टम में, रिमोट कम्युनिकेशन, हम जो घर पर बैठे रिमोट से चैनल बदल रहे हैं उसमें भी माइक्रोवेव कम्युनिकेशन की एक नींव है। आज हम इंटरनेट के माध्यम से इतने सारे लोग जुड़े हैं, तो इंटरनेट वाईफाई कम्युनिकेशन जो आए दिन टेक्नोलॉजी का एक महत्वपूर्ण परिबल आम जीवन के लिए बन गया है, ऐसी महत्वपूर्ण खोज की नींव में भारतीय वैज्ञानिक है जगदीश चंद्र बोस जी ने। ना सिर्फ हमने उनके नॉलेज का बेहतर इस्तेमाल किया है, लेकिन उस नॉलेज के प्रबंधन के माध्यम से कई ऐसी व्यवस्थाएं स्थापित की, और निरंतर रूप से उनके इस खोज को हमने इम्प्रूवमेंट करने किया, और इम्प्रूवमेंट करते करते आज हर माध्यम में, हर श्रेणी में माइक्रोवेव कम्युनिकेशन का हम प्रयोग कर रहे हैं, कुकिंग रेंज में भी माइक्रोवेव कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन का इस्तेमाल है। तो कई जगह पानी गर्म करना है, तो ऐसे अनगिनत इसके प्रयोग है, लेकिन इन अनगिनत प्रयोगों में समाज के लिए साथ जुड़ी हुई खोज का अनुसंधान का होना अंतिम महत्वपूर्ण। ना सिर्फ हम आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए आत्मनिर्भर स्टार्टअप के को हम बढ़ावा दें, बट इन स्टार्टअप की समस्याओं में आने वाले जितने भी रोड ब्लॉक्स हैं, इन रोड ब्लॉक्स को हमें ओवरकम करना होगा। जैसे स्टार्टअप को आर्थिक समस्याएं लड़ेंगी, स्टार्टअप के लिए कहीं ना कहीं प्रोसेस कॉस्ट को कैसे मैनेज करना ये संभव नहीं हो पाएगा, कहीं ना कहीं उनके बिजनेस मॉडल में खामी होंगी, उनको स्ट्रेटेजिक इनपुट चाहिए, उनको लीगल इनपुट चाहिए, उनको मार्केटिंग सपोर्ट चाहिए, उन्हें टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट चाहिए, कहीं ना कहीं उनकी टीम में कोहेसिवनेस बढ़े, एक दूसरे का साथ समन्वय संवाद संकलन स्थापित हो, इसके लिए भी बेस्ट एचआर प्रैक्टिसेस के लिए कहीं ना कहीं ऐसे विद्वान मेंटर्स की भी आवश्यकता रहेगी। तो ये पूरी इकोसिस्टम में एक दूसरे के साथ अगर हम क्लोजली कॉम्पैक्ट मोड में जुड़े हुए रहेंगे, तो कहीं ऐसे फेलियर को सफलता में, सक्सेस में ट्रांसफॉर्म करने के हमारे सभी के बीच में एक पावर है। एक स्टार्टअप का सफल होना अपने आप में ही पूरी इकोसिस्टम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कोरोना की महामारी के काल में भी भारत के स्टार्टअप आज सफलता के पायदान पर पहुंच रहे हैं। अभी हाल ही में जो समाप्त हुआ मई महीना, मैंने 1 मई से 15 मई का डेटा एक एनालिसिस किया, 24 भारत के स्टार्टअप है जिन्होंने ना सिर्फ फॉरेन फंडिंग को अट्रैक्ट किया है, बट ये 24 स्टार्टअप ने अपनी क्षमता भी पुरवार कर दी, और भारतीय स्टार्टअप में आज वैश्विक निवेशकों का एक विश्वास भी कायम किया है। इन 24 स्टार्टअप में जैसे सिरियन लैब है, हेल्थ केयर के क्षेत्र में काम कर रहा है, वोगो है, लॉग नाइन है, वेस्ट्रा स्पेस टेक्नोलॉजी है, मिनटॉक है, रूटॉक है, ये सारे ही स्टार्टअप है।
स्टार्टअप इकोसिस्टम से जुड़े हुए होने के कारण इनके नाम मैंने पढ़े हुए, शायद हमें कुछ नए लगेंगे, लेकिन हेल्थ एश्योर है जैसे मुंबई बेस्ड स्टार्टअप है, उसने फिटनेस के अंदर अपना सॉल्यूशन ऑफर कर रहे हैं। सीरियोन लैब्स है, उसने 44 मिलियन डॉलर्स सीरीज सी फंडिंग टाइगर ग्लोबल से लिया है। ऐसे 24 स्टार्टअप में जिनके फंडिंग स्रोत जो इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध थे उनका मैंने जोड़ लगाया तो वो जोड़ है 101 मिलियन डॉलर्स। कुछ 24 में से कम मैं अराउंड 16 स्टार्टअप का डेटा मुझे मिल पाया, तो ये 16 स्टार्टअप ने 101 मिलियन डॉलर्स 1 मई से 15 मई के दौरान विदेशी निवेशकों से हमारे भारत में लाए। तो ये एक क्षमता है भारत में, ये एक भारत के स्टार्टअप की एक बहुत बड़ी शक्ति है। इस शक्ति का अगर हम सही रूप से संचार कर पाए इकोनॉमी में, हमारी व्यवस्थाओं में, हमारी जरूरतों में, तो शायद हम आत्मनिर्भर स्टार्टअप के द्वारा आत्मनिर्भर भारत की जो संकल्पना है उसे अचीव कर पाएंगे। कोविड 19 के महामारी के बाद कहीं ना कहीं इन 3-4 क्षेत्रों में मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टार्टअप को सक्सेसफुल स्टार्टअप में बदलने की एक बहुत बड़ी मुहिम चलने वाली है। आज कोई भी कॉरपोरेट हो, एमएसएमई सेक्टर हो, या इवन इंडिविजुअल लेवल पर भी व्यक्ति स्वस्थ जीना चाहता है। कोरोना महामारी ने हमें ये सिखा दिया है कि अगर हम स्वस्थ जीते हैं, हमारी इंटरनल इम्यूनिटी बेहतर है, हम पर्सनल वेलनेस पर ध्यान देते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग पर ध्यान देते हैं, हमें कहीं ना कहीं कोई भी ऐसा रोग हुआ है तो हम डायग्नोसिस ठीक तरह से करवाएंगे, पर्सनली केयर लेंगे, तो काफी बड़ी महामारी के संक्रमण से अपने आप को बचा सकते हैं। तो आने वाले समय में ऐसे सोशल वेलनेस या पर्सनल केयर के विषय में, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए कॉरपोरेट अपने एम्प्लॉयज को भी इसमें ध्यान देने के लिए कोई ना कोई ऐसी इकाई खड़ी करने का विचार करेगा। अगर वो स्वतः अपनी इकाई खड़ी करेंगे तो उसकी लागत आएगी, वो लागत आएगी उससे कम लागत में ऐसे स्टार्टअप को वो आउटसोर्स कर सकते हैं जो स्टार्टअप ऐसी पर्सनल वेलनेस सर्विसेज दे सके। तो ऐसे स्टार्टअप को अगर एक कंपनी के लिए काम करना है तो वो लागत महंगी पड़ेगी, लेकिन अगर आप ऐसे स्टार्टअप के द्वारा मल्टीपल कॉर्पोरेट्स को ऐसी सेवा अगर देते हैं तो इस सेवा का शुल्क उनको भी किफायती रहेगा और आपके स्टार्टअप की सस्टेनेबिलिटी एंश्योर हो पाएगी। ऐसे ही एनवायरमेंट रिलेटेड सॉल्यूशन प्रोवाइडर, ऐसे ही मेडिकल टूरिज्म के क्षेत्र में, कहीं ना कहीं रिलैक्सेशन बेवरेजेस, फूड टेक्नोलॉजी, रिन्यूएबल एनर्जी, स्मार्ट एग्रीकल्चर, ऐसे क्षेत्रों को आने वाले 10 साल तक बहुत ही महत्वपूर्ण उनकी भूमिका रहेगी स्टार्टअप इकोसिस्टम में। और ऐसे इकोसिस्टम में ये सेक्टर को हॉट बेड सेक्टर, गर्म जोशी भरे सेक्टर्स माना जाता है, और वहां अगर आप ध्येय लेकर अपना स्टार्टअप शुरू करेंगे तो उन स्टार्टअप को आत्मनिर्भर स्टार्टअप की श्रेणी में स्थापित करना संभव हो पाएगा। अगर आप आईटी सेक्टर से हैं तो आईटी, मेरा ऐसा मानना है, ये एक सेक्टर एग्नोस्टिक अप्रोच हो जाएगा। स्मार्ट नेटवर्किंग गेम्स, आज गेमिंग सेक्टर में ऑलमोस्ट मोर देन 95% कंट्रीब्यूशन विदेशी गेमों का है। हम बेहतर रूप से भारतीय जनमानस को समझ पाते हैं, लेकिन शायद हमारे आईटी सेक्टर के लोगों ने इस पर लक्ष्य ही नहीं साधा है। क्यों ना हम ऐसे स्वच्छ भारत के लिए गेम बनाएं? स्वच्छ भारत में जितना क्लीनलीनेस आवश्यक है, जैसे
जीटीए है, जीटीए जैसा स्वच्छता के लिए हम स्वच्छता का क्यों ना ऐसा कोई गेम तैयार कर सके, लोगों को सामाजिक रूप से हमें जागृत करने में भी आसानी हो जाएगी और ये पूरा संदेश भी फैलेगा और बच्चे ऐसी चीजें सीखेंगे तो उनके व्यावहारिक आचरण में भी ऐसा विचार आचार में आएगा। ट्रेनिंग लर्निंग के लिए कॉर्पोरेट में सोशल डिस्टेंसिंग के का महत्व बढ़ने वाला है तो ट्रेनिंग मेंटरिंग के लिए 100-150-200 लोगों को एक साथ इकट्ठा करना एक रूम में और एक रूम में ट्रेनिंग देना संभव नहीं हो पाएगा। लेकिन हर व्यक्ति की व्यक्तिगत क्षमता को अगर हमें भांपना है तो ट्रेनिंग लर्निंग भी आवश्यक है। तो कैसे गेमिंग के माध्यम से हम ट्रेनिंग लर्निंग करा सकते हैं, क्या हम ये कर सकते हैं? अगर आपका उत्तर हाँ है तो ये एक बहुत बड़ा गर्मजोशी भरा क्षेत्र है, कहीं कोई काम नहीं कर रहा है वैश्विक रूप से भी। और आप जरा सोचिए कि आपका एम्प्लॉय घर पर जाकर या कंपनी में रिलैक्स टाइम पर आप आधे घंटे एक घंटे का एक समय देते हैं जब वो गेम खेले, तो हरेक व्यक्ति की पर्सनल गेमिंग कैपेसिटी से आपको उसकी क्षमता पता चलेगी और व्यक्तिगत रूप से आप उसकी क्षमता को पहचान कर उससे प्रॉपरली नर्चर कर सकते हैं। आज टेक्नोलॉजी के जमाने में ये संभव है, शायद हम ट्रेडिशनल मोड में भी ट्रेनिंग और लर्निंग यहाँ करवाएंगे तो व्यक्तिगत 150 लोगों का एक एक व्यक्ति का आकलन करना मुश्किल है, लेकिन गेम खेलते खेलते ये आकलन हो सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी सुविधा होगी, सेवा होगी अगर आप इस क्षेत्र के बारे में सोचना चाहते हैं। आईसीटी, इंटरनेट या टेक्नोलॉजी के जमाने में इंटरनेट का व्याप भी बहुत बढ़ने वाला है। यूआई यूएक्स सॉल्यूशन प्रोवाइडर, इंटरनेट पब्लिशिंग, ब्रॉडकास्टिंग, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, आज हाल ही में डोमेस्टिक ई कॉमर्स की बात मैं कर रहा हूं तो थोड़े समय पहले ही अगर आप में से कोई मुझे बताए, एक हमारा बहुत बड़ा जो डोमेस्टिक प्लेटफॉर्म का एक ग्रुप है उन्होंने अपनी सेवाएं शुरू की है, कोई मुझे बताएगा कि कौन है, कौन सा डोमेस्टिक प्लेटफॉर्म जो भारत में शुरू हुआ है, किसी को कोई जरा गेस करेंगे? बहुत, भारत में शायद स्वदेशी ऐसी कंपनी है जिसने बहुत बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहा है, करने जा रहा है। यस, अंकुर जी आप सही है, अभिनव वर्मा जी आप भी सही है, यस मंजरी जी आप भी सही है, पतंजलि और रिलायंस ग्रुप, पतंजलि ने खुद का ही अपना ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म शुरू किया है और उसका उद्घाटन बाबा रामदेव जी के द्वारा हुआ है। और रिलायंस, जो मनोज जी आपने कहा था, रिलायंस ने फेसबुक के साथ मिलकर व्हाट्सएप के जरिए डोमेस्टिक ई मार्केट को बढ़ावा देने के लिए जियो मार्ट स्थापित करने का सोचा है। ये एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा, अगर इस प्लेटफॉर्म में आप जो डोमेस्टिक सप्लाई नेटवर्क में विलेज, जैसे कैसे हम मेड इन विलेज को हम यहां स्थापित कर सके, डोमेस्टिक सप्लाई चेन जो गांव में चीजों को बनाना, उसको पैकिंग करना और शहरों में उसको लोकल स्टोर के जरिए पहुंचाना, ये सप्लाई नेटवर्क में जो स्टार्टअप अपनी सेवाएं देगा उनके लिए हॉटबेड स्टिक सेक्टर है। गर्मजोशी भरा एक बहुत बड़ा क्षेत्र आपके लिए अगर यहाँ पर खुल सकता है। शिक्षा के अंतर्गत भी हम कैसे हमारी लोकल आवश्यकताओं के अनुरूप हम सॉल्यूशन डिजाइन करें और लोगों को हम उपलब्ध कराएं। डेटा माइनिंग है, नेटवर्क है, डिजिटल सॉल्यूशन है, इन सभी क्षेत्रों में आज ऐसी विपुल मात्रा में अवसर उपलब्ध है। तो आत्मनिर्भर स्टार्टअप की हमारी परिकल्पना ऐसे क्षेत्रों में समाज उपयोगी सॉल्यूशन को देने के साथ होनी चाहिए। हम सब चाहते हैं कि आज कोरोना महामारी जो कि बहुत ही बड़ा बदलाव विश्व में लाने वाली है,
कितना बड़ा बदलाव है ये एक मैं एक और उदाहरण के साथ मैं यहाँ प्रस्तुत करना चाहूंगा। थोड़ा समय भी है हमारे पास, तो मैं समय का भी एक योग्य प्रयोग करना चाहूंगा। 1970 के दशक में फॉर्च्यून 500 कंपनीज, विभिन्न कंपनियां थी जो कृषि और तकनीक के क्षेत्र में, उस समय कपड़ा व्यापार बहुत था, तो कई ऐसी कंपनियां 1970 के दशक में फॉर्च्यून 500 कंपनी, ग्लोबल कंपनी वहां स्थापित थी। ऑटोमोबाइल का भी प्रयोग बढ़ रहा था, तो धीरे धीरे करके सभी कंपनियां फॉर्च्यून 500 में स्थापित हो रही थी। 1983 से 85 के दौर में, जो 1970s में जो फॉर्च्यून 500 कंपनियां थी, सारी ही कंपनियां बाय द टाइम 1983-85 आया, फॉर्च्यून 500 लिस्ट में से गायब हो गई, नई कंपनियों ने उनका स्थान लिया। ये नई कंपनियां धीरे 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 करके 2000 के दशक में, 2000-2003 और 2010 आया, तब तक वो सारी कंपनियां गायब हो गई और माइक्रोसॉफ्ट, एमेजोन, माइक्रोसॉफ्ट, एमेजोन, गूगल, फेसबुक, ऐसी कंपनियां फॉर्च्यून 500 की लिस्ट में आ गई। इंटरनेट के रिवोल्यूशन ने बहुत बड़ा इसमें काम किया। 83 के दशक में इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी ने काम किया, इससे पहले कोई और था। 2020 ऐसा ही परिवर्तन का वर्ष बनने वाला है। समाज के लिए कौन सी उपयोगी टेक्नोलॉजी इनोवेशन कर रहे हैं, इस पर लोगों का लक्ष्य रहेगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भारत नेगेटिवली 10 ऐसे गोल्स में लिस्टेड है। कैसे हम टेक्नोलॉजी और इनोवेशन, नवाचार के माध्यम से हम कुछ ऐसी चीजें बनाएं जो कि आने वाले समय में हम समाज के लिए उपयोगी सॉल्यूशन के रूप में ऑफर कर सके। हम अपना फ्यूचर तो नहीं बदल सकते। और इस बात के साथ मुझे एक बात और भी डॉक्टर कलाम की याद आ रही है। उन्होंने कहा था, वी कैन नॉट चेंज द फ्यूचर बट वी कैन चेंज द हैबिट्स विच कैन हेल्प अस चेंजिंग अवर फ्यूचर। आने वाला समय भारत का बने, हम भारत को ज्ञान और टेक्नोलॉजी की दृष्टि की अंतर्गत अगर विश्व गुरु बनाना चाहते हैं तो ये विश्व गुरुत्व हमें टेक्नोलॉजी इनोवेशन के माध्यम से हासिल हो सकता है। टेक्नोलॉजी इनोवेशन के जरिए हम आत्मनिर्भर स्टार्टअप का निर्माण करें, आत्मनिर्भर टेक्नोलॉजी का निर्माण करें, आत्मनिर्भर इनोवेशन का निर्माण करें, जो अल्टीमेटली हमें आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में एक कैटलिस्ट की भूमिका में काम आएगा। और आज शायद हम भारत के विश्व को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन भारत को विश्व गुरुत्व हमें देना है तो आज हमें अपनी आदतों को बदलना होगा, जो कि डॉक्टर कलाम ने कहा है, वी कैन नॉट चेंज अवर फ्यूचर बट वी कैन चेंज द हैबिट, श्योरली वी कैन चेंज अवर फ्यूचर। इन आदतों को हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योरशिप की हैबिट, कैसे एंटरप्रेन्योरल माइंडसेट तैयार हो, कुछ नया करने के लिए टिंकरिंग की एक हैबिट तैयार हो, ऐसे नवाचार को ढूंढने के लिए जहां जहां समस्या है उन समस्याओं के ग्रास रूट में जाने की एक हैबिट हमारे अंतर्गत स्थापित हो, तो शायद हम नए भारत का निर्माण भव्य रूप से कर पाएंगे। और इस नए भारत के निर्माण में मॉडर्न एजुकेशन ट्रस्ट का आज का जो हमारा संकल्प है वो भी कहीं ना कहीं एक कैटलिस्ट की भूमिका अदा कर सकता है। इस बात के साथ मैं अपनी वाणी को यहाँ विराम देता हूँ। आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, आयोजक की सूचना के अनुरूप आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ताकि हम थोड़ा समय और भी बचा है तो हम समय का सही इस्तेमाल कर पाए। धन्यवाद। Thank you so much, sir. It was very informative session. And मेरे भी सर कुछ सवाल थे आपसे। ऑडियंस पूछे उससे पहले मैं कुछ सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ सर।
जैसे अभी हम देख रहे हैं न्यू नॉर्मल जो है, एक नया लाइफस्टाइल जो है वो सेट होने वाला है, नॉर्मल होने के लिए कुछ अलग डेफिनेशंस आने वाली हैं, तो इन केसेस में कितना इम्पैक्ट आएगा स्टार्टअप पे कि जब न्यू नॉर्मल आएगा तो किस तरह के स्टार्टअप प्रमोट किए जाएंगे? और मेरा निश्चित रूप से ऐसा मानना है कि स्टार्टअप्स आने वाले समय में ना सिर्फ ट्रेड को प्रभावित करेंगे बल्कि वो खुद एक ट्रेंड सेट करेंगे, और ये ट्रेंड जो सेट करेंगे उससे ही न्यू नॉर्मल स्थापित होगा। तो हम सब ऐसा मानते हैं कि जैसे रामायण में भगवान श्री राम सेतु पार करके लंका में गए थे, वहां दो गिलहरियों का भी आज हमें योगदान याद है। तो स्टार्टअप का योगदान ये गिलहरी जैसा है, स्क्विरल के तरह उनका योगदान आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में भी होगा, और आज भी रामायण में नल नील के साथ साथ उस गिलहरी को भी उतना ही याद किया जाता है। तो ऐसे ही आत्मनिर्भर स्टार्टअप का निर्माण होगा, ये न्यू नॉर्मल में भी इनका योगदान बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा, और निसंकोच रूप से आने वाली जितनी भी समस्याएं हैं उससे बाहर निकलने में भी स्टार्टअप पूर्ण रूप से सक्षम है। जरूरत है कहीं ना कहीं सहायता प्रदान करने की, हम वो करेंगे और वो हो जाएगा, इसलिए चिंता करने की कोई बड़ी आवश्यकता नहीं है। रीना जी धन्यवाद, आपने लिखा है, इंफॉर्मेटिव लगा। सर एक क्वेश्चन मैं पूछना चाह रहा हूँ। जी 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 अनिल जी, मतलब मेरा खैर विजन तो सर इतना बड़ा नहीं है जितना सर आप लोग वहां पर बैठे हैं दिल्ली में और सब तरह से चीजों को देखते हैं। मैं चूंकि एक फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री वाला हूँ और करीब करीब पिछले कई सालों से हम लोग चाइना के साथ डील करते थे और चाइना जाते थे एग्जीबिशन, और हमेशा ऐसा लगता है कि भाई हम लोग बहुत पीछे हैं। तो एक मेरा सजेशन मैं कहूँ, मे बी राइट और रॉन्ग, जैसे हमारे यहाँ पे सब चीजों के लिए एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स हैं, तो अभी तक भारत का ध्यान पूरा एक्सपोर्ट प्रमोशन के ऊपर ज्यादा रहता, तो इसके साथ ही साथ हम इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन काउंसिल या इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन सेंटर बनाए, जहां पर हम जो चीजें इम्पोर्ट होती हैं, जो केमिकल्स इम्पोर्ट होते हैं, जो मेडिसिन इम्पोर्ट होती हैं, तो उनके लिए कुछ ऐसा बंडल बना के कुछ बंच में 5-5, 10-10 का, और कुछ ऐसे कंसल्टेंट्स या एक इस तरह से चीजें को डेवलप करें कि, और जो एग्जिस्टिंग मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे हम लेटर ऑफ इंटरेस्ट बुला सकते हैं, और इसके साथ नए स्टार्टअप्स के लिए भी हम प्रमोट कर सकते हैं कि भाई ये टेक्नोलॉजी, ये प्रोडक्ट है, ये टेक्नोलॉजी है, और आप इसमें हमें आत्मनिर्भर भारत बनाने में हमें सहयोग करें, तो उसमें निश्चित तौर पर बहुत लोग आगे आएंगे। अगर उनको लगता है कहीं ना कहीं सब जगह सरकार हमारे साथ है, हम सरकार के साथ मिलकर कार्य कर रहे हैं, तो इस तरह का कोई प्रोविजन हो सकता है क्या? आपका सुझाव तो एकदम इनिशियली अगर कोई सोचे तो बहुत ही बड़ा उम्दा सुझाव है, और हमें इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूट के लिए कोई काउंसिल का निर्माण करना चाहिए, ये मतलब बहुत ही इनवाइटिंग सॉल्यूशन है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है अगर हमें किसी भी समस्या की जड़ तक जाना है तो इस समस्या के जड़ में जाकर उसके लिए हमें समाधान ढूंढना। अगर इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूट करना है, जैसे फार्मास्यूटिकल का आपने उदाहरण दिया, एपीआई और फार्मा फॉर्मुलेशन के क्षेत्र में, फॉर्मुलेशन में तो कई हद तक हम आत्मनिर्भर हैं, आज हमें किसी को पूछने की और किसी को सिखाने की आवश्यकता नहीं है। एपीआई में भी हम आत्मनिर्भर थे, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें चाइना के प्रभाव में हमने अपनी आत्मनिर्भरता गंवा दी। तो इसे पुनः स्थापित अगर करना है तो पुनः स्थापित करने के लिए हमें ऐसे युवाओं को मौका देना होगा। देश में आज फार्मा और
हेल्थ केयर और स्पेसिफिकली एपीआई और केमिकल टेक्नोलॉजी में बढ़ावा देने वाले ऐसे इंक्यूबेशन सेंटर है जो कि ऐसे इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट काउंसिल का काम कर सकते हैं। हर इंक्यूबेशन सेंटर अपने आप में इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन काउंसिल है। हम कैसे इंडस्ट्री, जैसे आप तो मॉडर्न ग्रुप इंडस्ट्री के संचालक है, आप अपनी औद्योगिक समस्याओं के बारे में ऐसे इंक्यूबेशन सेंटर्स को चैलेंज दीजिए कि अगर इसका समाधान ढूंढ कर आएंगे तो हम इतना इन्वेस्टमेंट अपनी लागत से उस स्टार्टअप में लगाएंगे और उस इन्वेस्टमेंट के जरिए हम भारत में इस एपीआई या उसके इंटरमीडिएट को यहाँ पर स्थापित करने के लिए औद्योगिक इकाई भी लगाएंगे और उस इकाई का ना सिर्फ मॉडर्न ग्रुप प्रयोग करेगा बाकी लोगों को भी हम उसका प्रयोग करने की अनुमति देंगे और आपका इन्वेस्टमेंट उसमें रहेगा तो ना सिर्फ आपकी इन्वेस्टमेंट का रिटर्न भी उसमें आएगा, आपको भी फायदा है, बाकी लोगों को भी फायदा है। तो ऐसे इंक्यूबेशन सेंटर्स के निर्माण के साथ साथ हम जो इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूट है उसको प्रभावी रूप से हम भारतीय स्वदेशी मैन्युफैक्चरिंग हब्स में शायद ट्रांसलेट कर पाएंगे। तो ये मेरे अंगत मानना है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा करने से जल्द हमें इसमें सफलता मिलने के आसार। ठीक है सर। बाकी एक सवाल आया है कि स्किल डेवलपमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू इनिशिएट एनी स्टार्टअप बट स्कूल एजुकेशन इज फुल नॉलेज बेस्ड, व्हाट इज योर सजेशन फॉर स्कूल एजुकेशन। ये आया है शुभोदीप देव की तरफ से। स्कूल एजुकेशन जो है, हालांकि कोरोना महामारी के दौरान स्कूल एजुकेशन और कॉलेज एजुकेशन काफी बड़े पैमाने पर आहत हुए हैं और हमने एक नई चीज सीखी भी है, मतलब नेगेटिव नहीं जाऊंगा मैं, पॉजिटिवली बात करूंगा कि आज स्कूल के शिक्षकों को भी ऑनलाइन कनेक्टिविटी करने में समस्या आ रही थी। शुरू शुरू में कई ऐसे शिक्षक नहीं कर पा रहे थे, उन्होंने भी कुछ नई चीजें सीखी, बच्चों ने भी टेक्नोलॉजी के माध्यम से क्लासरूम कैसे अटेंड किया जा सकता है वो भी सीखा और धीरे धीरे ये एक नए नॉर्मल की ओर जा रहा है। कहीं ना कहीं भारतीय शिक्षा पद्धति में एक नया विकल्प उभर रहा है, जो टीचिंग की ओर ही हम जाते थे, क्लासरूम टीचिंग में, फॉर्मल टीचिंग में बोर्ड पर जो लिखाई हो रही है वो बच्चे समझेंगे और दो चार बार, पांच बार, दस बार लिखकर अपनी इस बात को ग्रहण करेंगे और एग्जामिनेशन के फॉर्म में बच्चे उसको रिप्रोड्यूस करेंगे। ये एक पुराना प्री कोरोना समय था, पोस्ट कोरोना समय में कहीं ना कहीं ऑनलाइन लर्निंग अप्रोच भी एक महत्वपूर्ण आयाम के रूप में विकसित होंगे और पोस्ट कोरोना स्कूली शिक्षा में या इंस्टीट्यूशनल एजुकेशन में टीचिंग लर्निंग के साथ एक्सपीरियंशियल डिप्लॉयमेंट एंड रिप्रोड्यूसिंग को भी बढ़ावा दिया जाएगा। प्रश्न ऐसा पूछा जाता है कि कैसे इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर होती है, तो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर होने के साथ साथ कैसे मौसमी बदलाव का इंपैक्ट होता है, तो इस बदलाव को कहीं ना कहीं लोग दो पोल के बीच में लगी तार कई बार एकदम स्ट्रेट होती है और ये गर्मी की सीजन में वो ऐसे हैंगिंग मोड में होती है, तो कई कई ऐसे एक्सपीरियंशियल इंजीनियर्स को भी ये चीज बेसिक नॉलेज न होने के कारण भूल जाते हैं, सब कुछ थियोरिटिकली रट्टा लगा के यहाँ रिप्रोड्यूस करते हैं। आज उस दौर को हमें बुलाना होगा, नए दौर में टीचिंग से लर्निंग की ओर जाना होगा, लर्निंग से एजुकेशन और रिप्रोड्यूसेबिलिटी को कैसे अप्लाइड फॉर्म में हम ला सकते इस पर विचार करना और ये एक शायद नया बदलाव। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि 2020 का समय वैश्विक रूप से एक बदलाव का समय आने वाला है और बहुत सही सोच विचार करके आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमें आत्मनिर्भर भारत का संदेश और लक्ष्य दिया है।
यहाँ कुछ लोगों ने और भी विचार रखे हैं, आप मुझसे जुड़ना चाहें तो सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। उन्नत पंडित, सिंपल UNNET PANDIT मेरा आईडी है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, आप किसी भी माध्यम में मुझसे जुड़ सकते हैं। मैं काफी एक्टिव हूँ सोशल मीडिया में। मेरी आज की कही हुई कोई बात आपको अच्छी लगी है तो हैशटैग उन्नत पंडित करके या उन्नत पंडित करके भी आप उसमें दोहरा सकते हैं। थैंक यू सो मच सर। इट द सेशन वाज अ वेरी एनलाइटनिंग फॉर अस, फॉर ऑल ऑफ अस। And now I would request our Vice Chairman, Sir Shri Shantanu Kharia ji, to propose word of thanks to Unnat Pandit ji. Hello, sir. I can't thank you enough, sir, for enlightening us with your experience in clearing the basic details and scenario of startups in India and how we can make an Atmanirbhar Bharat with the help of startups. That is like what I understood was, that is the first step that we have to take towards building Atmanirbhar Bharat. And thank you for enlightening us with this knowledge. And I would also like to thank all the participants for attending this webinar at such a short notice. And thanks to all the panelists and sir who helped to make this webinar a grand success. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you so much, sir. I thank all the participants who attend this webinar, and especially I would say thank you to Unnat Pandit ji to enlighten us with so many information, and thank you so much, sir. Thank you on behalf of now I am with JNU and my organization. I would also like to thank Anil ji, Shantanu ji, Puneet Dwiveji ji, and Arpita ji for sharing the thoughts on the topic. Thank you very much. Thank you so much.